हाय गाइस, दिस साइड साक्षी। वैसे तो मैं हमेशा अपने एंटरटेनमेंट की वीडियोस डालती हूँ, पर आज मैंने सोचा अपनी फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन की साफ़ सफाई डालती हूँ। तो सबसे पहले मैंने अपना ये फ़िल्टर है इसको साफ़ किया अच्छे से। देन कोई भी अपना घर पे पड़ा हुआ कोई ब्रश यूज़ करना, और फिर एक कोई भी कपड़ा लेके इसको अच्छे से अंदर साफ़ करना। और ये देखो कितना गंदा हुआ पड़ा है, तो फिर मैंने नल के नीचे रखा इसको और अच्छे से इसको घिस घिस के साफ़ किया, और ये पूरा साफ़ हो गया है। एंड देन मैंने इसको वापस से बंद कर दिया अच्छे से। देन उसके बाद फिर मैंने इस रबड़ को अच्छे से साफ़ किया, बिकॉज इसे साफ़ करना इंपॉर्टेंट है। एंड ये 2 क्लीनिंग के जो मैंने ऑनलाइन मंगाए थे, आपको भी चाहिए तो मुझे कमेंट कीजिए। फिर लास्ट में मैंने ड्रम क्लीन का एक ऑप्शन आता है इसमें, मैंने उस पर सेट किया एंड बटन दबा के इसको ऑन कर दिया। एंड लास्ट में जो घूमने लगी है देखो, पूरा झाग झाग आ रखा है, और अच्छे से इसको पूरा क्लीन कर देगा ये।